तो आज मैं घर से खाना खा के प्लॉट पे पहुंचा। आज एक ट्रक बालू भी डलवा दी थी और देखा 2 ही मिस्त्री आए हैं और खाना खा रहे हैं। खाना खा के बूढ़े मिस्त्री बीम की ईंटें हटाने लग गए और जवान मिस्त्री फुल बीम के लिए सरिया सेट कर रहे हैं। बाकी 2 लोग समर की बोरिंग करने में लगे हुए हैं। फिर साइड वाली दीवार के लिए सरिया भी लेके आए। तब तक डैडी घर से आ गए और संग में लाली भी आई हुई हैं। आज का काम करने के बाद समर वाले मिस्त्री अपना सामान रख के चले गए और फिर थोड़ी देर बाद अपने मिस्त्री को कुछ पैसे देकर हमने टाटा बाय बाय कर दिया।